गाइस ये RTR 200 सेंसर है और इसमें हमारा साउंड की प्रॉब्लम होती है। तो उसमें हमारा जो फ्रंट का जो पाइप है इसमें डबल पाइप होने के कारण नीचे वाला पाइप क्रैक हो जाता है और आउटर पाइप से जनरेटर लेता है, मतलब साउंड बन जाता है इसमें। तो ये वेल्डिंग किया हुआ है लेकिन अच्छी तरह से वेल्डिंग नहीं कर रखा। अगर इस तरह से करा हुआ तो साउंड रह जाएगा। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर भी वेल्डिंग करवाना है। तो ये बाहर दिखेगा तो हम इसके अपोजिट करेंगे। तो हम एक यहाँ पे करेंगे, एक यहाँ करेंगे, एक यहाँ करेंगे। तो इस तरह से वेल्डिंग पहले ड्रिल कर लेना है। उसके बाद इस पाइप को पीट के दूसरे के दोनों टच करके वेल्डिंग के टाके लगवाने हैं। लाइक गाइस इस तरह से आप जो साइलेंसरी साउंड की समस्या है वो सॉर्ट आउट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।